पापा पापा, वो देखो कोई अमीर लड़का आ रहा है, मुझे उससे ही शादी करनी है। अरे पापा, इधर पीछे देखो, एक और लड़का आ रहा है। ये कितना गरीब है, इसके पास तो कुछ भी नहीं है, बस एक साइकिल है। मुझे नहीं करनी इस गरीब से शादी। अरे मेरी प्यारी बेटी, तुमको तो इन दोनों में से किसी के साथ शादी करना ही होगा। गरीब से नहीं करनी है तो अमीर से ही कर लो। अरे पापा, मैं गरीब के साथ शादी नहीं करूंगी। मैं करूंगी तो इस अमीर लड़के से ही। आप एक काम कीजिए, मेरी सौतेली बहन की शादी उस गरीब के साथ करवा दीजिए। अरे हाँ बेटी, ये बड़ी अच्छी बात बोली है तूने। वैसे भी इसकी वीडियो को कोई लाइक और सब्सक्राइब भी नहीं करता। अरे तुम दोनों में से कौन शादी करेगा मुझसे? अरे हाँ, मैं करूंगी आपसे शादी। वैसे भी मेरा इस दुनिया में कोई भी नहीं है। कोई बात नहीं, चलो हम चलते हैं। अरे बाबू देखो, हम अपने घर आ गए। ये रहा मेरा घर। अरे वाह, आपका घर तो बहुत ही बड़ा है। और हाँ बेबी, मैं गरीब नहीं हूँ। मैं बस गरीब बनने का नाटक कर रहा था और तुम्हारे सौतेले बाप ने मुझे गरीब समझकर तुम्हें शादी करने के लिए बोला है। कोई बात नहीं, तुम दिल की बहुत ही अच्छी हो। और देखना, ये सब लोग तुम्हारी वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब भी कर देंगे। चलो बेबी, हम शादी करते हैं।